एक गांव में राजू नाम का लड़का रहता था। एक दिन उसे पेड़ के नीचे घायल तोता मिला। राजू ने प्यार से उसकी देखभाल की, उसे खाना खिलाया। धीरे धीरे तोता ठीक हो गया और राजू का सबसे अच्छा दोस्त बन गया। हर सुबह तोता राजू को जगाता और साथ खेलता। एक दिन तोते ने राजू को आग लगने की खबर दी। राजू ने सबको बचा लिया। उस दिन से इंसान और तोता दोनों की सच्ची दोस्ती पूरे गांव में मशहूर हो